मुझे नहीं खाना ये खाना। ऐसी रोज रोज की चिक चिक की वजह से एक दिन मैं मर जाऊंगा। ये क्या कह रहे हो आप? मुझे माफ कीजिए, अब से मैं खाने में नमक ज्यादा डालूंगी। चलो मेरा खाना खा के हो गया है, अब मैं सोने जा रहा हूँ। मैं भी बर्तन धो के सो जाऊंगी। ठीक है, आज तुम मेरे साथ पलंग पर ही सो जाना, क्योंकि कीड़े कांटे का डर होता है ना। ठीक है। सुधा, मुझे तो लगता है कि बाहर कोई है। मुझे तो लग रहा है कि कोई भूत है। अरे सुधा, तुम पागल हो क्या? मुझे डर लग रहा है, ऐसी बात मत करो। नेक्स्ट भाग देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि आप आने वाली सभी वीडियो को समय पर देख सकें और सुन सकें।